आर डूइंग ई वाई वर्ड्स। सुनो ध्यान से, ई वाई की 2 साउंड्स होती हैं। एक तो बनता है ए, दूसरा बनता है ई। जो ए बनता है वो कौन से वर्ड्स हैं? दे, द्रे, सर्वे, सर्वे। अब यहाँ पे बनती है ई साउंड, की। नेमी, नो, बेटा ये क्या है? मोन की। अब मॉन्की नहीं बोलते, हम क्या बोलते हैं? मंकी। जैसे मोर की। हाँ, मंकी। मोर की भी तो होता है। मोल की क्या होता है? नाम भी होता है। अच्छा, चल आगे। मोर का मतलब के खरीदना। अच्छा। डोंकी वॉज वॉली वैली। वैली चमीन चिम। चिमनी होम होन होनी होता है। होनी हनी। हनी किडी किड। किडनी टर्की जॉकी मोनी हॉक हॉकी। वेरी गुड, थैंक यू।